झारखंड बने हुए 23 वर्ष हो गए, मगर आज तक जमीन वाले मुद्दे पर किसी भी सरकार ने संज्ञान लेना जरूरी नहीं समझा है। और सबसे बड़ी बात मैं कहना चाहूँगी कि जो हमारा जो रिकॉर्ड रूम है, जहाँ खतियान हमारे रिकॉर्ड होते हैं, उस रिकॉर्ड रूम से धड़ल्ले से खतियान फाड़ दिए जा रहे हैं। आने वाली पीढ़ी के पास कुछ मिलेगा ही नहीं। सरकार जिस प्रकार से आदिवासी जमीन पर लूट पर रोक नहीं लगा रही है, इसीलिए आज हम लोग धरना पर बैठे हैं। और हमारा डिमांड है, मांग है कि यहाँ पर भूमिहरी ज़मीन, जरपेशकी ज़मीन, डाली कतारी ज़मीन, जितने भी आदिवासियों की ज़मीन है, उसको गैर कानूनी ढंग से फर्जी हुक्मनामा बना करके, फर्जी इस्तीफ़ा बना करके, जो है सीओ से तालमेल बना करके जो ज़मीन लूटी जा रही है और धड़ल्ले से हम आदिवासियों की ज़मीन बिका जा रहा है। जो ज़मीन की जो दलाली हो रही है, दलालों पर कार्रवाई क्यों नहीं की जा रही है? क्यों थाना चुप है? क्यों दलालों का नाम अगर लिस्ट में आता है, थाना के सामने आता है, तो कार्रवाई क्यों नहीं की जाती है? अगर थाना के ऊपर कार्रवाई करने का पावर नहीं है तो आदिवासियों की ज़मीन बचाने के लिए अलग से थाना बनाया जाए। आदिवासी जमीन बचाओ के अभियान के बैनर तले आज डीसी ऑफिस के बाहर आदिवासी संगठनों के द्वारा जो है 1 दिवसीय धरना दिया जा रहा है, जिसमें तमाम जो आदिवासी संगठन के लोग मौजूद हैं। यहाँ पर हमारे साथ प्रेम साई मुंडा जी, हम इन्हीं से बातचीत करते हैं। आखिर ये इस तरीके का जो लूट है, ज़मीनों की जो लूट बरकरार है, किसी तरीके का कोई लगाम कसने का काम नहीं कर रही सरकार, क्या कुछ कहेंगे? देखिए, सरकार जिस प्रकार से आदिवासी ज़मीन पर लूट पर रोक नहीं लगा रही है, इसीलिए आज हम लोग धरना पर बैठे हैं। और हमारा डिमांड है, मांग है कि यहाँ पर भूमिहरी ज़मीन, जरपेशकी ज़मीन, डाली कतारी ज़मीन, जितने भी आदिवासियों की ज़मीन है, उसको गैर कानूनी ढंग से फर्जी हुक्मनामा बना करके, फर्जी इस्तीफ़ा बना करके, जो है सीओ से तालमेल बना करके जो ज़मीन लूटी जा रही है और धड़ल्ले से हम आदिवासियों की ज़मीन बिका जा रहा है। इसके विरोध में आज हम लोग सांकेतिक के रूप में आए हैं। और आने वाला समय में यदि हमारी बात नहीं सुनी जाती है तो पूरे डीसी कार्यालय का घेराव करेंगे और आने वाला समय में हम लोग झारखंड बंद करने का भी काम करेंगे। तो आपने सुना कि किस तरीके से प्रेम साई मुंडा ने कहा कि आदिवासी ज़मीनों की जो लूट जो है बरकरार चली आ रही है, अगर इसमें नकेल सरकार नहीं कसती है तो आने वाले समय में जो है नाकाबंदी करेगी। यहाँ पर कुंद्रेसी मुंडा जी, हम उनसे भी बातचीत करते हैं कि आप लोग जो आज 1 दिवसीय धरना दे रहे हैं, ज़मीनों की लगातार जो है लूट चली जा रही है, क्या कुछ करेंगे? देखिए, आज हम लोग ज़मीनों के धड़ल्ले लूटपाट से हम लोग बहुत त्रस्त हो गए हैं और इसी कारण से हम लोग सभी आदिवासी संगठन एकजुट होकर एक मंच में आकर अब लड़ने का हम लोगों ने सोचा है। क्योंकि अलग अलग लड़ने से हम लोग नहीं लड़ पाएंगे, क्योंकि यहाँ न शासन सुनती है, न प्रशासन सुनती है, और ना ही ज़मीन दलाल यहाँ पर जो इतने हावी पड़े हुए हैं वो सुन रहे हैं। तो इसलिए हम लोगों ने आज ये धरना प्रदर्शन का कार्यक्रम रखा है, क्योंकि झारखंड बने हुए 23 वर्ष हो गए, मगर आज तक ज़मीन वाले मुद्दे पर किसी भी सरकार ने संज्ञान लेना जरूरी नहीं समझा है। और सबसे बड़ी बात मैं कहना चाहूँगी कि जो हमारा जो रिकॉर्ड रूम है, जहाँ खतियान हमारे रिकॉर्ड होते हैं, उस रिकॉर्ड रूम से धड़ल्ले से खतियान फाड़ दिए जा रहे हैं। आने वाली पीढ़ी के पास कुछ मिलेगा ही नहीं, ये किया जा रहा है। लेकिन आज तक, और ये खतियान आज से नहीं, कई वर्षों से फाड़े जा रहे हैं, जब से झारखंड बना है तब से फाड़े जा रहे हैं, मगर आज तक किसी भी डीसी ने संज्ञान लेने का काम नहीं किया है, ना ही किसी सरकार ने इस पर ध्यान दिया है। हम लोग चाहते हैं इसकी सीबीआई जांच हो कि किसने फाड़ा और किसके पदाधिकारी होने पर के समय फाड़ा गया है, हम लोग इसकी जांच चाहते हैं। दूसरी सबसे बड़ी बात है कि भूमिहरी ज़मीन यहाँ धड़ल्ले से बिकती जा रही है, जो कि CNT एक्ट में खरीद बिक्री से बाहर है। वो हमारी धार्मिक पारंपरिक व्यवसाय की ज़मीनें हैं, उसके बावजूद भूमिहरी ज़मीन की लूट और उसकी खरीद बिक्री बढ़ गई है। तो मैं कहना चाहूँगी कि डीसी साहब, जो बेचने वाले हैं भूमिहरी ज़मीन, उन पर भी कार्रवाई होनी चाहिए, और जो खरीदने वाले हैं उन पर भी कार्रवाई होनी चाहिए। और सबसे बड़ी बात, हम यहाँ सादा पट्टा को नहीं मानेंगे। अगर सादा पट्टा पर यहाँ अगर धड़ल्ले से बसाए जा रहे हैं तो हम लोग इसके ऊपर आने वाले दिन में हम लोग हाई कोर्ट में केस करके जितने भी सादा पट्टा के हैं सबको हम लोग वापस कराने का काम करेंगे। और तो और मैं कहना चाहूँगी कि यहाँ जो ज़मीन की जो दलाली हो रही है, दलालों पर कार्रवाई क्यों नहीं की जा रही है? क्यों थाना चुप है? क्यों दलालों का नाम अगर लिस्ट में आता है,
थाना के सामने आता है तो कार्रवाई क्यों नहीं की जाती है? अगर थाना के ऊपर कार्रवाई करने का पावर नहीं है तो आदिवासियों की ज़मीन बचाने के लिए अलग से थाना बनाया जाए और ST/SC जो थाना है उसको सशक्त किया जाए, क्योंकि ST/SC थाना में जब हम लोग आवेदन देने जाते हैं तो पता चलता है कि वहाँ जब तक DSP आदेश नहीं करेंगे, DSP छानबीन नहीं करेंगे, तब तक वहाँ FIR दर्ज नहीं होगा। मेरा कहना है पहले आप FIR तो दर्ज कीजिए, लेकिन यहाँ 4 दिन दौड़ता है पब्लिक, उसके बावजूद भी FIR दर्ज नहीं होता है। तो कई ऐसे मामले हैं आदिवासी ज़मीन को लेके जिसको कि लेकर हम लोग यहाँ पर धरना पर बैठे हैं और आज हम लोग ज्ञापन सौंपेंगे, अल्टीमेटम देंगे और अगर सरकार जो मानसून सत्र आने तक में अगर सरकार इस पर संज्ञान नहीं लेती है तो फिर हम लोग कुछ बड़ा करेंगे। तो यहाँ पर आपने सुना कुंद्रेसी मुंडा ने कहा कि जिस तरीके से आदिवासी भूयरी ज़मीनों की जो लूट हो रही है, अगर उस पर नकेल सरकार नहीं कसती है तो आने वाले समय में ये लोग हाई कोर्ट का भी रुख ज़रूर अपनाएंगे। अच्छा कुंद्रेसी जी, क्या लगता है आखिर जो लगातार जो लूट हो रही है सरकार इस पर नकेल नहीं कस पा रही, कहाँ पर मतलब तू कहा जा रही सरकार कमजोरी जो नकेल नहीं कस पा रही है? देखिए, सरकार अभी तक कोई भी सरकार, चाहे भाजपा हो, कांग्रेस हो, JMM हो या जिसकी भी सरकारें रही हैं झारखंड बनने के बाद, किसी ने इस पर ध्यान ही नहीं दिया है, किसी की नज़र गई ही नहीं है। इतना तक मैं कहना चाहूँगी जो सरकार में है या जो सरकार में थे वहाँ के पार्टी के लोग, वो लोग भी ज़मीन दलाली, पार्टी के लोग ज़मीन दलाली करते हैं, जो पार्टी का आड़ में यहाँ पर थाना और अंचल में बैठकर ज़मीन का दलाली करते हैं और ज़मीन को लुटवाते हैं और ज़मीन बेचवाते हैं, जिसके कारण सरकार से संज्ञान नहीं लेती है।